कैसे लगा भाई तुम लोगों को यहाँ पे रूम? कैसे लगा तुम्हें? बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया लगा है। चलो ठीक है। चीनी लाई? शांति और सुकून है यार। अच्छा कहाँ गए? कैसे लगा भाई तेरे को ये वाला रूम? है अच्छा है। अच्छा है। बढ़िया है। नरेंद्र का धन्यवाद है। क्या धन्यवाद? अरे एकदम उजाला हो गया बाहर देखिए। नहीं उजाला हो गया, जब हम गए थे एकदम अंधेरा था। अभी पानी लेने गए थे ना हम लोग।